हेलो मेरे पबजी वाले भाइयों, तो कैसे हो आप सभी भाइयों। आपके लिए एक और वीडियो मैं लेके आया हूँ और वीडियो बहुत ही मज़ेदार है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब हम अपना मैच स्टार्ट करते हैं और जब जो हमें ऑडियो या साउंड सुनाई देता है उसको बंद कैसे करें। तो भाइयों सबसे पहले हम उस साउंड को सुनते हैं और फिर उसको बंद करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। तो भाइयों चलो स्टार्ट करते हैं। भाइयों वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो भाइयों देखो लोडिंग चल रहा है। This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. तो भाइयों आप सभी ने ऑडियो सुन ही लिया होगा। तो भाइयों कई मेरे भाई ऐसे होंगे जो इस ऑडियो से परेशान होंगे और इस ऑडियो को बंद करने का तरीका या उपाय अपने दोस्तों से पूछ रहे होंगे, लेकिन अभी इसके बारे में किसी को भी नहीं पता है। तो मैं इस साउंड को ऑफ करने का तरीका आपको बता रहा हूँ। तो भाइयों चलो लॉबी में चलते हैं और मैं आपको इसका उपाय बताता हूँ। तो भाइयों देखो हम फिर से अपनी लॉबी में आ चुके हैं। तो भाइयों उस साउंड या ऑडियो को बंद करने के लिए हमें सबसे पहले अपनी गेम की सेटिंग में जाना होगा। गेम की सेटिंग में जाके बेसिक सेटिंग पे ही रहना है और हमें इसको नीचे करना होगा। तो भाइयों देखो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा स्पाउन इजलैंड ब्रॉडकास्ट। भाइयों इस ऑप्शन को हमें डिसेबल यानी ऑफ कर देना है और फिर से अपनी लॉबी में आ जाना है। भाइयों मैं आपको बता दूं इस ऑप्शन को ऑफ करने से हमारी ऑडियो या साउंड तो बंद हो जाएगा, लेकिन जो हमारी स्क्रीन पे नोटिफिकेशन दिखाई देता है वो नहीं हटेगा। तो भाइयों चलो देखते हैं हमारा साउंड या ऑडियो हटा या ना हटा। चलो स्टार्ट करते हैं। और भाइयों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो भाइयों आप सभी ने देखा हमें कोई भी साउंड सुनाई नहीं दिया, सिर्फ नोटिफिकेशन ही स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। जो मैंने आपसे पहले ही कहा था कि उससे सिर्फ साउंड या ऑडियो ही हटेगा, ना कि नोटिफिकेशन। तो भाइयों वीडियो आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। और भाइयों बहुत ही जल्दी नई वीडियो लेके आपके सामने आऊँगा। भाइयों अपना प्यार मुझ पे बनाए रखें। तो भाइयों बाय, धन्यवाद।